ब्रायनिया अल्वा के लक्षण, अगर आपका मुंह बहुत ज्यादा सूख रहा है, यानी कि आपके म्यूकस मेम्ब्रेन्स में ड्राइनेस आ रही है, आपको बुखार तेज है और साथ ही आपको प्यास बहुत ज्यादा लग रही है, अगर बहुत ज्यादा लग रही है, इवन जाड़े के महीने में भी आपका मन कर रहा है कि ठंडा पानी पिए, खूब ढेर सारा पानी, ठंडा ठंडा पानी पिए। गर्मी के दिनों में तो सभी का मन करता है ठंडा पानी पीने का, लेकिन जाड़े के दिनों में भी आपका मन करे कि ठंडा पानी पिए। तेज बुखार हो, चाहे वो डायरिया हो, चाहे वो पेट दर्द हो, चाहे वो कोई भी बीमारी का नाम, अगर ये लक्षण है तो ये लक्षण से ब्रायनिया अल्वा आपकी दवा हो सकती है।